हेलो स्टूडेंट्स, रीडिंग प्रैक्टिस के लिए हम जो बात कर रहे हैं उसके मैंने सारे ही लेटर के साउंड प्रैक्टिस आपको कराई हुई है। फिर भी लॉकडाउन के टाइम में आप रीडिंग के लिए और अच्छे से प्रैक्टिस करें, इसलिए जिसने भी काम मिस किया हुआ है वो लिखे भी, बोले भी और इसकी रीडिंग प्रैक्टिस में भी बुक के काम के साथ इसको करते हुए ये समझे कि ए जहां जहां आता है वो कैसे साउंड करता है। तो ए को जब हम अल्फाबेट में रीड करते हैं तो उसको ए की तरह से हम बोलते हैं ABCD, लेकिन जब वो वर्ड्स में आता है तो कैसे वो साउंड करता है ये आपको पता होना चाहिए। तो ए की 4 साउंड हमारे सामने वर्ड्स में आती हैं। ए की तरह भी बोला जाता है, ओ की तरह भी, और ए की तरह भी, और आ की तरह से भी। तो हमें बुक में किस वर्ड में वो कैसे साउंड दे रहा है ये पता रहना चाहिए। सिर्फ हमें दिमाग में यही फिट नहीं रखना है कि ए की बस एक साउंड होती है, ए बोला जाता है या ए बोला जाता है। तो ये हमें क्लियर रखना है और बुक में से और ऐसे वर्ड सर्च करके इस लिस्ट को बढ़ाते ही जाना है, क्योंकि ये सब लिमिटलेस वर्ड्स हैं। तो जैसे अ की साउंड दे रहा है, सेट, मेट, रेट, बेट, चैट, अवे, अराउंड, अलोंग, अमंग। तो आप ऐसे वर्ड्स की और लिस्ट बढ़ाएंगे। क्लियर हो गया होगा कि ए यहाँ अ की साउंड दे रहा है और यहाँ ओ की साउंड दे रहा है, जैसे ऑल, ऑल्सो, वॉज, वॉटर, फॉल, मॉल, बॉल और कॉल। ऐसे ही ए की साउंड दे रहा है मेक, गेम, गेट, नेम, केक, प्ले, वेक और मेड। ऐसे ही आ की साउंड दे रहा है कार, फास्ट, लास्ट, क्लास, डांस, आर्म, चार्म, फार्मर, फादर। तो ऐसे ही हमें होमवर्क में क्या करना है, लिस्ट को और ज्यादा बढ़ाना है। बुक में आप ढूंढेंगे जिस लेटर में ए आया हुआ है वहां ए कौन से वाली साउंड दे रहा है, और 4 टेबल की तरह से जो मैंने ये वाला वर्क आपको इस तरह टेबल बना के करवाया हुआ है, आप उसको कैटेगराइज करेंगे हर वर्ड को कि इसमें एक कौन सा साउंड दे रहा है, और आपकी रीडिंग इससे बहुत अच्छी हो जाएगी। ओके बेटा, थैंक यू।